الله الرحمن الرحيم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعة الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا دليلا معينا حتى تسكنه ورزقك طوعا وتمتعه فيها طويلا یا رب محمد و آل محمد اجل فرج قائم آل محمد اللهم سخر لي قلوب كل مخلوقات يا طواب بحق يا شمس اله مقلب يا مقلب القلوب يا والي خراسان ادركني في سبيل الله صل على محمد و آل محمد محبت بھری صلوات چھواں تاج دار ولایت فرمیندے اس بندے نوں پوری زندگی رزق دی کمی نہیں آ سکدی جڑا سچ چاہوندے تے کھلے دل نال ضرور بھیجے جنگ تو پیشہ لے سا عقیدہ ہے سدا ایمان ہے کائنات جہی جگہ حسین بادشاہ کا ذکر ہوئے اس مقام تے اس دربار چ مدینے والے موجود ہوتے ہیں کربلا والے بھی موجود ہوتے ہیں پانچ بارہ چودہ اس دربار چ حاضر ناظر سمجھ کے انہوں نے شایان شاہ ایک سلوات پڑھو سا نعرہ تکبیر ماشاءاللہ اللہ علی دا بھی خالق کے سارے صاحبان ولی کنارے دا جواب دے دیو نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری عظیم اجتماع ہے جے دکھائیے ہوں لگا یہ ہاتھ چاہو حیدری حسینیت یزیدیت آل محمد دے دشمن تلانت بی پاک دے قاتل تلانت اتنی بلند صلوات پڑھو جتنا ذہن ہے اچھ مقام اہل بیت بلند ہے اللہ دعا ہے چودہ دا کریم اللہ تھوڑے اس دربار عالی اچھ ذکر حسین واسطے ٹر آیا قبول فرماوے بانیان دے شرعی مقاصد پورے ہوئے او گھر وسن ہوئے وسن ہو جائیں وسن جتے بھی پاک دے پتران دی پھولی بچ دی بے نیاز اللہ موالیاں نے حیدر کرار نو رزق او دیں جس سچ بھی پاک در پتران دا حصہ ہوئے نازک جدور پورا شوب زمانہ ہے بے نیاز اللہ سادے موالیاں نے حیدر کرار دی اور عزاداران مظلوم کربلا دی محافظت فرما بہت بڑی دعا اللہ میرا بار میں حادی دا ظہور جلد فرما اجازت ہے گفتگو دا آغاز کیتا جاوے جو سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین جنگ قدیمی عزادار اور بہت بڑا پلیٹ فارم ہے عزاداری کے حوالے میں وہ بولے جانا بولن علی دبابے نو چنگا لگے نوجوان جڑے بیٹھے ہو پڑھے لکھے لوگ میں ایک لفظ آگ کے جناب دا مزاج لیتا ہوں کہ میں نے کیا پڑھنا چاہیے سنائی مجلس مکمل ہو جانی ہے اس سے ستر دے بعد اگر میں بھائی جان گل سمجھا لئی مہربانی بھائی سنائی راہب نے بیٹھوں کو داستان یقین تھوڑی جی توجہ اور بتاؤ لیں تاکہ میں مطمئن ہو جاؤں تو پھر اگلی سطر تھوڑا سناؤں سنائی تھوڑے سنن دا ایک میار ہے نہ میں بھولیا نہ میری توجہ ہٹی ہے سنائی راہب نے بیٹوں کو داستان یقین میرا حسین ہے سب کچھ نصیب کچھ بھی نہیں بھائی کیا بات ہے بھائی کیا بات ہے
ਜਾਂਦੇ ਜੀ ਸਲਾਮ ਇਥੋਂ ਦੇ ਅਕੀਦੇ ਦੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜਾਂਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਇਹ ਬੋਲੇ ਹੈ ਅਲੀ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਵਾ ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ ਕਰਵਾ ਉਹ ਕਰਾਂਗਾ ਨਾਮ ਦਾ ਭਾਈ ਤੁਹਾਡੇ ਅਕੀਦੇ ਨੂੰ ਸਲਾਮ ਹੈ ਸੁਣਾਈ ਰਾਹਿਬ ਨੇ ਬੇਟਰੋਂ ਕੋ ਦਾਸਤਾਨ ਯਕੀਨ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਹੈ ਸਭ ਕੁਛ याद रखे जेडे नहीं बोले कुरान थोड़ा मेहमान आ हुसैन दा ज़ाकिरा बनावटी ज़ाकिरी ना कीती है ना हुसैन दिमाग करवावे ए 14 दी कचहरी ए 14 दे मेंबर तक लो जेडे लफ्ज में जनाब दी झोली तक पहुंचा और याद रखे यो दरबार जिथे आ जावे ते इबादत और फिर अगर इथे बैठ के जवानों बोलिए ते खैरात लगदी यो दरबार जिथे बोलिए ते बलामा टलदी यो दरबार जिथे बोलिए ते बख्त लगदे ऐसे बोलिए तो पुत्र लभ दे ऐसे बोलिए तो घर लभ दे ऐसे बोलिए तो शिफा मिल दी है तो समझ आ रही है मेरी बात की मेरा मन नजर मजल सच्चे मेरा हुसैन है सब कुछ नसीब कुछ भी नहीं सतर में अकड़ी है जांगा लो थोड़े मिजाज दी अकीदा बुलंद करो ते नौकर दी सतर वसूल करो फिर फैसला करे भी मजलिस शुभ सुबह दी शुरू है कितनी दाद बढ़ती आई ते कितनी असी अली इमरान नु दे सके मेरी जाकरी इस बादशाह हुसैन दे हवाले नाल इस तो अगे गल ही कोई नहीं मेरे हुसैन बता खुद ही क्या कहूँ तुझको मेरे हुसैन बता खुद ही क्या कहूँ तुझको बदन बगैर तो अल्लाह ही बात करता है मेहरबानी बहुत बिस्मिल्लाह बोलो जी हुसैन जिंदगी जो सरवाई में की पड़े तो शकी सुने सबके जाओ भाई अकीदे वाले बंदे को सलाम है मेहरबानी जनाब झोलियां भर के उठ गई अल्लाह थोड़ियां दुख तकलीफा परेशानियां दूर मैं नौकर हूं जनाब दा मेरे हुसैन मैं नौकर ही थोड़ा मेरे हुसैन बता खुद ही क्या कहूं तुझको बदन बगैर तो अल्लाह ही बात करता है। अच्छा मेरे भाई वसीम अब्बास साहब बड़ी सोहनी गुफ्तगू की फजाइल के हवाले नाल और फिर उन्होंने मसाइब पढ़े मुसाफर शाम में मेरा दिल भी उस बीबी की एक फजीलत दी सतर में पढ़ा तवज्जो है जी बंदा घरों जो आ जावे तो मजलिस शब्बीर च ना बोले गल जुड़ती नहीं यो दरबार जिथे आ जावी तो दिल में सुकून मिलता है तवज्जो है जी तो इतने बोलने का फायदा बड़ा है तवज्जो रहे एक सत्र में पढ़ा नहीं अगर तुम एडा सोना सुने मैं को गिनी मिथी गल कोई नहीं किबला मैं खलोता तुसे सुने एडा सोने मेरा दिल बन गया भी वो सत्र में थोड़े हवाले करा उसूल ये है कि वो भी उसूल लगती है अली के सहन में ज़ैनब रसूल लगती है आया की रहने बंदा जो जिंदा भी है तो एक ही सत्र के बोल नहीं कर सकता मातमिया की जुत्ती को सलाम है जहां ले लो क्या बात तो बहुत सुन जी वासे भाई जिंदगी दराज हो जी सबके जावा जेड़े बंदे जुबान ने बोलन सवाब समझेंदे हो कुरान की कसम है जाकर सारे तो छोटा मैं हां जी मैं बिस्मिल्लाह अल्लाह जिंदगी दराज समझावे एक आलम दीन दी ताईद मेरे वास्ते मेडल है जी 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 आखिरी बंदे तक तवज्जो दा तालिबा और आज दी इस मजलिस दे हवाले नाल अली इमरान हर आए हुए आजादार नु 17 तोहफा दे के जा रहे हैं घर बह के सोची उथे मैं दाद नहीं दे सके तो मैं क्यों गया मैं मजलिस च उसूल ये है कि वो भी उसूल लगती है अली के सहन में ज़ैनब रसूल लगती है पियादा कहा बतूल ने कई बार अपनी बेटी से बतूल मैं हूं मुझे तू बतूल लगती है गुलामी साहब जिंदगी दराज हो भाई नौकर जवान जवान जिंदगी हो नौकर करा जी मैं नौकर ही अल्लाह थोड़े वेड़िया की खैर फरमावे भाई क्या बात है थोड़े सुनने की।
कहा बतूल ने कई बार अपनी बेटी से, बतूल मैं हूं, मुझे तू बतूल। आए आए बतूल, मैं बिस्मिल्लाह करा ना करा। उसूल ये है कि वो भी उसूल लगती है, अली के सिर में ज़ैनब रसूल लगती है। कहा बतूल ने कई बार अपनी बेटी से, बतूल मैं हूं, मुझे तू बतूल। अल्लाह थोड़ी खैर फरमावे, पाक ज़हरा थोड़े गुलशन बहार रखे। अच्छा एक एक सत्र और भी पढ़िए, मेरा मूड माइंड कुछ हो रहे, लेकिन चलो जे तुसी इतना इसरार पे कर दो तो फिर ऐसा ना हो मैं कसीदा भी से बीबी दे पड़ा। तवज्जो है जी। कहा बतूल ने कई बार अपनी बेटी से, बतूल मैं हूं, मुझे तू बतूल। अगर दिल ते हाथ रखो ते अली इमरान सत्र पढ़ो, ना बोलना जिक्र हुसैन इसको बढ़ियाई। और ये मजलसा अगर किसी एक जाकर ते मुकदियां होनी है तो बाकी जाकर सारे घर हो। जी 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 जी, ते खैरात मोहम्मद व अहले बैत मोहम्मद, ये मौला दे जिहड़े मद्दा होंदे ने फुल लाने माने हर फुल दी अपनी खुशबू। और मजलिस दा माहौल जंग आले जन्नत तो भी ज्यादा खूबसूरत है। फिर मुन्ना शाह जी मैं सत्र पढ़न लगा, आंदे साल दी कम अज कम इससे मजलिस तक नौकर दी बात थोड़े ज़हन च गूंज दी रहे, फिर मेरा जंग आउण दा लुत्फ है। तमाम शहर विलायत का ज़ैन जिंदा है, बस एक फर्द नहीं मशरिक़ैन जिंदा है। पियादा अली की लाडली बेटी, तेरे करम को सलाम, सुना है तेरी वजह से हुसैन जिंदा। जो है मेरी गुजारिश, मेहरबानी भाई झोली भर के उठो, मैं तो हकीर थोन दुआ ही दे सकता ना, नौकर जवानी मानो। बिस्मिल्लाह करो, अली की लाडली बेटी तेरे करम को सलाम, सुना है तेरी वजह से। सबके भाई सुना है तेरी वजह से। भाई याद रखे, चलो कई बंदे ने गल अगर उत्तों लंघ गई तो मैं गल की वजाहत करूं। हुसैन होए जिस अल्लाह बचाए, अली दी आली है बेटी होए जिस हुसैन बचाए। सबके भाई सबके जी। और अगर थोड़ा मूड होवे तो मैं प्रोग्राम अल्लाह शादी कुछ हो रहा है, लेकिन अगर तुम जुड़ गए और इस बीबी दे फजाइल मेरे मुंह चो बेसाख्ता निकले तो फिर मेरा दिल है जिन्होंने अदब दी जाकरी नाल प्यार है, क्योंकि मेरा वास्ता शेखुपुरे नाल है, जिन्हें सारी जिंदगी हजरत कंबर साहब ने सुने हैं। मैं उन्होंने कलम की थोड़ी जी झलक थानू विखाव, लफ्ज न जी मेहरबानी जना भाई, एक थोड़े जेहन च मयार होना चाहिए। और मैं परसों जंग सिटी भी पढ़े तो मैं अपील की, बल्कि हर मिंबर तो शाजी मैं अपील करता रहा, जेड़ा भी मौला दा मद्दा खा मिंबर पाक त्या हालात हूँ वो नहीं रहे। ऐ मेरे बदे हाथ पाकों ने मिंबर त्या, गल सिर्फ पाकों ने ज्यादा तो ज्यादा होंदा की इतों बंद मुतमिन होना चाहिए। ज्यादा तो ज्यादा तुम दाद ना दसो, जो एक बार दाद ना दो, दो बार ना दो। इल्ताफ शाह जी अल्लाह थोड़ी सेहत तंदुरुस्ती रखे, मालिक थोड़ा पुत्रां नाल आबाद रखे। बंदे दाद ना देवे तो फिर बंदा जाकिर नहीं, जाकिर फिर भी जाकिर है। लो मैं सत्र पढ़न लगा, बीबी मुसाफिर शाम के हवाले ना, तो जंग आ लो थोड़ी मिट्टी सलाम है, जेडा सोना तुसा इस्तकबाल किया, जेडा सोना तुसा सुने। मैं फिर पढ़ देना, मैं नौकर तमाम शहर विलायत का ज़ैन जिंदा है, बस एक फर्द नहीं मशरिक़ैन जिंदा है। अली की लाडली बेटी तेरे करम को सलाम, सुना है तेरी वजह से हुसैन जिंदा। जेड़े बोल सकते हो जुर्रत नाल बोलो है अली।
जो है जी मेरी गुजारिश लो जी दाद दियो ना दियो थोड़ी मर्जी की बात है। वैसे ऐसे माहौल दूर दूर तक इमकान कोई नहीं भी मेरा लफ जमीन से तुर जाए। मैं थोड़ा मुसाफिर शाम बीबी का फजाइल सुना लगा हूँ तक ए मजमून ए बीबी के हवाले न चौखा मसाइल सुने मैं थोड़ा झांगा लियो फजाइल सुना लगा है तबीयत मैं बीबी मुसाफिर शाम पढ़ लिखे तकदीर जो वो काते बे तकदीर है ज़ैना के हाथ किसी किसी कमीन का मोहताज ना हो जाए झोली भर लाए हो सबके भाई सबके भाई सबके भाई सबके जावा थोड़ी मिट्टी सलाम थोड़े अकीदे सलाम मनण वाले वास्ते भी इमाम ने पढ़ने सोचने वाले सलाम लफ सुनना मैं आखना क्या जाना लिखे तकदीर जो वो काते बे तकदीर है ज़ैना लिखे तकदीर जो वो काते बे तकदीर है ज़ैना लिखे तकदीर जो वो काते तकदीर है ज़ैना लिखे तकदीर जो वो काते तकदीर है ज़ैना लिखे तकदीर जो वो काते तकदीर लिखे तकदीर जो वो काते तकदीर है ज़ैना कभी है दर कभी गाजी कभी शबीर है बोलो मेरे दुआ नल बोलो सलाह समझे लो सदके जावा भाई सदके जी सदके जिंदगी हो जनाब नहीं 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 सबके भाई दिल नारा नहीं जाना खाइए उनका गाइए जरूरत मत बोलो है गरी सबके भाई अल्लाह थोनो आबाद रखे वारस जमाना थोनो झोलियां भर के टोरन पाक मखदूम है कौन है थोड़े गुलशन च बहार रखन ज़ेन मुलान करना बस आओ जी भी सुनो इमाम है तो नाम है इंतहाई वाजिब अल एहतराम कसीदे दे हवाले नाल बहुत बड़ा नाम के बहुत लाडला नाम बादशाह हुसैन जनाब चौधरी इजाज हुसैन जिंदरी से मैं कई दफ़ा मिंबर ते गल की थी इज्जतदार दा कम है इज्जतदारा दी इज्जत करना मैं मेरे वाजिब अल एहतराम बुजुर्ग और ये वो जाकिर हैं जिन्होंने वेख के मैं जाकिरी का शौक पैदा हो जिन्होंने वेख के मैं जाकिर बने तवज्जो है बुजुर्गों की आमद हुई तो मैं बीबी मुसाफिर शाम पे पढ़ना इजाजत जी थोड़ा जहा सबक सुनावी ज़ेन बुलंद करना भाई मैं बुजुर्गों के हवाले सत्र करके उन्होंने दुआ हासिल करने की खातर फिर पढ़ता पियाद लिखे तकदीर जो वो काते तकदीर है ज़ैना कभी है दर कभी गाजी कभी शबीर है के बोलो हैदरी सबके भाई
सदके जावा इन हथन सलाम है मैं भी सुलग रहा कभी हैदर कभी गाजी कभी शब्बीर है ज़ैनब। शेर में पढ़ने सत्तर पहली बिल्कुल थोड़े मिजाज के मुताबिक जेडे सोने अंदाज नाल पे सुन दे हो सत्तर जमीन ते ना टुर जावे आखरी इज़दार तक तवज्जो दा तालिबा ओ बोले जंदा बोलन अली दे बाबे नु चंगा लगे कौन मुसाफिर शाम अली दी आलिमा बेटी अली दी अली बेटी अली दी जुर्रत मंद बेटी किस इज्जत दी मार कहे बीवी में गल कड़ी पिया दा तेरे लहजे में भी नहजे बलागा की हकीकत है। सदके भाई सदके भाई जड़े झोलियां भरना है लफ्ज़ सुनना फिर फैसला करना भाई कितनी दाद बढ़ती है मैं कितनी दे सकिया गल कड़ी पिया दाओ तेरे लहजे में भी नहजे बलागा की हकीकत है इमामत भी तेरी ताबे इमामत भी वास्ते हुसैन इब्ने अली के ख्वाब की ताबीर है जैना। सबके जावा सबके जावा शाबाश भाई माफ नहीं है शाबाश मेहरबानी जनाब सबके भाई सबके भाई तबीयत लगी जनाब दी राजी तो बैठे हो। अच्छा जी पूरा पढ़दा हुसैन इब्ने अली के ख्वाब की ताबीर है ज़ैनब कभी हैदर कभी गाजी कभी शब्बीर है तो समझ आ रही मेरी बात। लो जी जिस बंदे नु पता है भाई मदीने तो लैके करबला करबला तो शाम शाम तो वापस मदीना बाबा जी जिस बंदे दे मुताले च बात है जिस बंदे दे ज़हने च बात है भाई अली दी अली बेटी बिशने हुसैन वास्ते किरदार की मसाइब नहीं मैं फजाइल पे पढ़ना ज़हन बुलंद करना भाई जिस बंदे नु भाई जान पता है किमला जान जिस बंदे नु पता है भाई अली दी अली बेटी वीर दे मिशन वास्ते इस सारे सफर च किरदार क्या किया हुसैन बचावन वास्ते मेहनत कितनी कीती है अली दी अली बेटी ओ बंदा मेरी सत्र सुने मैं गल करी पिया दा तेरे खुतबात से दारैन में छाया था सन्नाटा होए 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 करोड़ वरी सलाम है उस बंदे दे हाथ नु जिसका हाथ मुलाकात औखी सफर से बुलंद हुए सदके भाई हाथ बुलंद करो है दरी क्या कहने भाई जेड़े पीछे रह गए थोड़ा जा सफर करे मेरे नाल तवज्जो वधाओ ते मैं गल करी पिया दा तेरे खुद बात से दारैन में छाया था सन्नाटा के हाथ दरबार में जिसने जिसने है बेयत का गला काटा सदके भाई माफियो नसीब हो भाई दाद होंदी हो जड़ी आसर जी औखी गल ते होवे सौखी गल ते हर कोई बोल दे औखी गल ते बोलो ते फिर दाद दे फिर सुनो मैं गल करी पिया दा कभी है दा कभी गाजी कभी शब्बीर है ज़ैनब जांगा दे सतर थोड़े मैं आप दी गल करी पिया दा तेरे खुतबात से दारैन में छाया था सन्नाटा के हाँ दरबार में जिसने के हाँ दरबार में जिसने है बेयत का गला का
अता किया तस्लीम बात ने वही शमशीर है के भाई है दरी मेहरबानी अल्लाह थोनों आबाद रखे जी पाक सैयदा थोड़े गुलशन बहार अज है 23 दी रात 23 ज़िकात दी रात जी बिस्मिल्लाह इमाम हुसैन सलामत देखो ना जी वे वे ही होंगे ना बजुर्ग पे फरमा रहे साढ़े कलम की भी दुआ है साढ़े कसीदे की भी दुआ है साढ़े लफ्सों की भी दुआ है साढ़ी जाकरी की भी दुआ है इतनी सारिया दुआवा तो थोड़ी इतनी सारी दुआ हो गई मेरा आने का मकसद ही पूरा हो गया चूंकि मेरा अपना दिल मुतमिन नहीं होता दस दिया मैं परसों पढ़े इमाम रिजा और बीबी मासूम कुम मैं पढ़े ना जी जे बंदे मौजूद आओ लेकिन आज मेरा दिल भी कसीदा इमाम रिजा दे ही पढ़ा लेकिन वह पढ़ा जो मैं उत्थे नहीं पढ़े बोलो तो सही यार और मैं शाह जी वो कसीदा पढ़न लगा अल्ताफ शाह जी 2009 किबला जान मैं कसीदा पहली दफा पढ़िया चूंकि कसीदा साढ़ा है फिर मौला दे होर मदाखाना भी पढ़िया और मैनु खास तौर पर इस कसीदे ते मुहम्मद दी जी मोहर लाई मसूम कुम बीबी अपने भिरा दे सदके मैंने मुल्क दा ज़ाकिर बनाया और एक कसीदा मेरी पहचान बनिया अगर तबीयत होवे ते अज दी रात भी मनसूब है इस बादशाह नाल मैं जो कुछ थोड़िया दुआवां नाल वेख के आया थानू मंजर विखावा पिछले बंदे बोलो जी पढ़िए कसीदा वो मशहद मुकद्दस खुरासान वाला है जन्नत का माहौल रकबा रज़ा का लो जी हुण जड़ी जड़ी दुआ कबूल ना पई आउंदी होवे औखी दुआ से निच रखनी ज़ेह मुलंद करना भाई बस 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 ढिले नारे की जरूरत नहीं लाओ ते सारे लाओ नहीं ते आराम नाल सुनो वो मशहद मुकद्दस खुरासान वाला है जन्नत का माहौल रकबा रज़ा का वो मशहद मुकद्दस खुरासान वाला है जन्नत का माहौल रकबा रज़ा का तवज्जो मशहद मुकद्दस खुरासान वाला है जन्नत का माहौल रकबा रज़ा का मोहम्मद की मेरा अर्शे उला है फरिश्तों की मेरा रोज़ा रज़ा सदके भाई हाथ बुलंद करके जाते अंदर रज़ा बादशाह की मोहब्बत बोले हैदरी मोहम्मद की महराज मेहरबानी भाई मोहम्मद की महराज कल्ला बह के सोची अली इमरान की पढ़े तो मैं की सुने मोहम्मद की महराज अरशे उला है फरिश्तों की महराज रौज़ा रज़ा का फरिश्तों की महराज रौज़ा रज़ा का मौला रज़ा के मानने वालों इनकी पाक विलादत देखो ये जमंदे नहीं
शाह जी बंदे उखड़न लग पे, एक मिनट, ये जमदे नहीं, ये आंदे नहीं, ये जमदे नहीं, इन्हां दा आज तमाम नजूर होते साकर दा काम में शाह जी मंजर कशी करना, हाथ डलाना नहीं, मजलिस मेरी हो गई, ज़ेन बुलंद करना, केड़े वेले दी गल कीती मैं मंदर कशी करनी है, यारां दी काद 153 हिजरी जुमे दा रोज़ सुबह दसाए मूसा काज़म दी हवेली बीबी नजमा खातून दी झोली। आखरी बंदे तक तवज्जो दा तालिबा मौला रज़ा के मानने वालो इनकी पाक विलादत देखो ए आए कि मैं मान दिया वो शजगल कृपया दा मुसल्ले पे बीबी जो सजदा में आए तो पहलू में मौला रजा गए क्या बात है भाई क्या कहने है तेरे सुनंद क्या बात है हाथ बुलंद करो हैदरी सदके जावा सदके जावा अच्छा इमाम झोली भर के टोली क्या कहने भाई मुसल्ले पे बीबी जो सजदा में आए तो पहलू में मौला सुन ले गए थे मुसल्ले पे बैठे तिलावत की खाते हबीबी का कुरान सदके भाई सदके जावा सदके जावा लो जी मैं किबला मैं वो शेर पढ़ लगा जिसते रजा बादशाह ने मैंने मोहर लाई खत्म होगी नौकरी मैं बहुत जल्दी सलाम करना जेन बुलंद करना अठवें इमाम दे हर मच एक फकीर आया दर दर सदा देने वाला लिबास वो सीधा सर च धूल मिट्टी गर्द इमाम दे हरम च जारी जनी हाथ दुआ दे बुलंद की आदम मौला मूसा काजम दा पुत्र है ते बड़ा लाजवाब है मैं अपनी जाती हैसियत जानना मैं हां फकीर मैं मंगने तेरे को लो तू देना है अपनी शान के मुताबिक क्या बात है भाई मुताले वाले बंदे सर चाहो ना सबके भाई भाई बड़ी तवज्जो अल्लाह वास्ते मिन्नत इस वास्ते नहीं करनी लफ्ज़ां दी पावर बड़ी मैं हां फकीर मैं अपनी औकात हैसियत जानना मौला तू करी ते मौला तेरे दरबार च आया छोटी शह तो मंगा जांगा लियो केड़ा बंदा मैनू कीमत दे सकदा सतर दी फकीर मुस्कुरा के दे मौला मूसा काजम दा पुत्र है इमाम दा पुत्र है आप इमाम है लजपाल दी औलाद है आप लजपाल है सखी दा पुत्र है आप सखी है मंगदा ही को जा जितनी जल्दी हो सकदा मैनू किसे मुल्क दी बादशाही दे शाबाश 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 मातमिया दी जुत्ती नूं सलाम है सबके भाई हाथ कभी किसी कुत्ते का मौताज ना होवे जिहड़ा रज़ा बादशाह दे फज़ाइल च बुलंद हो रहा ज़ेन बुलंद करना जी लुत्फ लेना और ये गल्लां नूं तोहफा समझ के नाल लै जाना औखी दुआ ज़ेन च रखे मैं मोहर वाला शेर पे पढ़दा मैनूं वेखो जी ज़ेन बुलंद करना ये फकीर है जिहड़े नहीं बोले मज गा मंगी बोलो बादशाह ही मंगी है किबला ते मंगी कैसे फकीर फकीर केड़ा दर दर सदा देवन वाला आना ना कट्ठा करन वाला बंदे दे उत्तों लंघ गई है मेरी बात सुबह तो दोपहर हो गई हाथ दुआ दे बुलंद लफ्ज़ो इन फकीर दे मौला बादशाह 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 दे तेरी मर्जी की बात है जिम्मेदार के अंदर दाखिल होया उस हाल के जरी चुमी जरी दा तवाफ कीता वो नाले दुआ पे मंगदे ते नाले जवान सर चले नाले शाजी दुआ पे मंगदे ते नाले उस दीद पे गई इसे फकीर दे ये सिर तो पहला तक फकीर में था फकीर दे हो इल्लफ से मौला बादशाह
सदके जावा सदके भाई सदके भाई मौला बादशाह दे फकीर दे पीर अल्ताफ शाह जी ओ लफ्ज मौला बादशाह दे कटीच न पवे ओ जुबान जड़ी टुक्कर भी चौदा तक खावे उस दी मजलिस च बैठ के चुप वट रवे ते बोले नहीं चुप आदमा में मोहम्मद दी धी दी लगी होई मोहर आदमा इस जिम्मेदार ने गौर दे नाल दिठा भाई कितनी कुदात तुसी दे सकदे हो जिम्मेदार इस दे करीब आया दुआ उसनु भूल गई जहंगा ले इस दे करीब आके शाह जी इत्थे मोढे ते हाथ रख के ना फकीर दे ते जिम्मेदार इवें झंझोड़ा दे के आदा पागल है छल्ले दीवाने अपनी औकात वेख मंगने बादशाही कोई नौकर चाकर कार कोठी रकबा मंग दौलत मंग मंगने बादशाही कुरान ने मेरे सिर ते कुरान ने त्रियां सिपारे नी कसम जंग दे इज्जतदारा इस दा हाथ छिड़क के फकीर आवाज दे के अदे चुप कर ते मुझे मारफत नहीं सदके भाई सदके सदके जी सदके जेडे बोल सकदे हो मन जुबान नाल बोल नहीं रहे सदके भाई सदके चुप करते मुझे मारफत ही नहीं अगर चुप करते जो नहीं मार सकते वो जिम्मेदार ही थे बाबा जी उसमें गुस्सा आ गया ऐ थोना आपको जोर दी मुंह तो धरी असा कहते नहीं पे आदा भी बादशाह ही न मांग तो अपना को होर काम कर जाके रो पे फकीर रो के जाली वाले पास से वे कहते मौला ना दे मैं बादशाह इस गल का अरमान नहीं अरमान इस गल का नौकर तेरा दरबार तेरे अपने दरबार किसी गैर तो चाट ना मरावे उनके भाई बोल बे बोल जेड़ा बंदा झोली भर लाए रजा बादशाह को हाथ बुलंद करके बोलो दम दम सखी सरदार कलंदर सबके भाई सबके भाई सबके भाई आओ तुसी भी झोली पहला के मंगो तो मैं भी कुछ पिना जेर बुलंद करना आओ मैं दसना चाहना झांगा लियो ए देवन ते आ जान ते कितना दे ओ लगी ना चाट ते हाथ जे उठ थी ते आदे मौला ना देवे बाद से परेशानी दे आलम च रोंदा या फकीर झांगा लियो बाहर निकल आया अच्छा बंदा होवे ना जी परेशानी दे आलम च मुशाहदे दी बात है बंदा इथो परेशानी ज़ेन आउट होंदा बंदे दा परेशानी च इथो पैदल टुर पवे पता ना लगे भी शाह जीवना केड़े लिया अब बोलो तो सही है फ्रेंड्स ही गलत बोल रहा है ज़ेन बुलंद करना भाई लो जी परेशान बात खत्म हो गई लंबी बात है मैं बिल्कुल मुख्तसर करके तेन शेर सुनावा जिम्मेदार दी चाट खा के फकीर रोंदा या बहर निकल आया टुरदा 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 परेशानी दे आलम च चाट मौला दा हरम मंगी मैं बादशाही हां फकीर औकात ते मैं जानदा लेकिन जे मैं मंगी ये ते उस जिम्मेदार मेरे चाट क्यों मारी है हरम मेरे इमाम दा सर चवे ना बोलना कुबड़े ही है हरम मेरे इमाम दा ते मैं मंगी ये बादशाह तो बादशाही ये पहुंच रहे बात तक खड़ी मेरे तो इस में मारी ये चाच ये गल्ला सोचे ना दे ये पहुंचा अस्फहान दे बारू लो जी झांगा लियो खत्म मेरा बयान अस्फहान दे बादशाह दा आखरी वक्त वजीर मुशीर रियाया इकट्ठी जेडे अजे नहीं बोले हो बंदे सर चाहो वजीर मुशीर इकट्ठे वो आले दुआले बह के ते ऊपर पुछ दिन भी बादशाह तो जितना अलील है अगर तू मर जाए ना तेरे बाद को तेरी धी है ना को तेरा पुत्र है जान गले हो कायनात पैरों ते खलो के मैंने दाद देवे सतर दी कीमत फिर अदा हो दी है जेन बुलंद कर होना अगर ना को तेरी धी ना को तेरा पुत्र अगर तुम मर जाए जितना तू अलील है तेरे बाद तेरे तख्त आएगा वारस कौन ऐ कुरान ते मेरा हाथ में तारीख पे पढ़दा बादशाह वसीयत करके आ अगर मैं मर जावा मेरे मर जान दे बाद मेरे जेड़े हरम दा दरवाजा मेरे महल दा दरवाजा अठवें इमाम दे रोजे दे पास खुल दे सुबह दी नमाज दे बाद ओ दरवाजा खुले जेड़ा पहला बंदा अंदर दाखिल होवे उस दे सर ते मेरी बादशाही दा ताज रखे बोलो जेड़े कुछ लैण आयो इस दरबार च सदके जावा सदके जावा सदके जावा हाथ कदी किसी का मोहताज ना होए लो जी बादशाह इंतकाल कर गया सारी रात अस्फहान दी गलियां च फिरदा रहा फकीर आओ मैं करीमे करबला दे पोतरे दी थानू लज पाली दसा मशद वाली थानू ज़ियारत नसीब फरमाए बादशाह इमाम रज़ा दे रौज़े नाल ए हाथ मस होवन जेड़े रज़ा दे फज़ाइल च बुलंद हो रहे ज़ेन बुलंद करना भाई औखी दुआ दे विच रख लवे आखरी बंदे तक तवज्जो दा तालिबा सारी रात अस्फहान दी गलियां च फिरदा रहा फकीर इन्हें तैयारी शुरू की सुबह की नमाज के वक्त इन्हें एक बाबा जी थाल दे विच ताज सजाया
थाल दे ताज सजा के उससे दरवाजे वाले पास से रुपए जिस दी बादशाह वसीयत की थी मिंबर शबीर दी अजमत दी कसम है झंग ले ओ ना बिस्मिल्लाह पढ़ के दरवाजा खोला फकीर ना दे अली पढ़ के सज्जा कदम दरबार दे अंदर रखा और हाथ रखे उस बंदे मेरा दिल हाथ नाल पहचान नहीं सकया सबके भाई मेहरबानी सबके भाई सबके ये हाथ मशदे वाली दी जरी नरमा सुन बोलो हैदरी क्या कहने भाई क्या रूहानियत अली मजलिस भाई मशदा वाली हर जदार दी हर मातमी दी ड्यूटी नौकरी कबूल फरमावे इन सर ते रखे ताज ते गर्दन झुका के सलाम करके आ दना अज दे बाद तो सारा बादशाह है अरे हाय हाय अब के मान लाए जड़ी से मान लाए हो परेशान हो गया उसके भी है होने आओ चाट शाबाश भाई मातमिया दी शाबाश मनन वाले वास्ते बात है उसके भी है ओ चाट ते ए पया दिन तू साडा बादशाह अखां च आंसू आ गए एक हाथ नाल ताज संभला सजी अंगल दा इशारा इमाम दे रोजे ले पास करके आ दे मौला तेरी शान निराली सबके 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 तू है सब दुखियों का वाली ना बोले तेरे मुकद्दर दी बात ते मगर ना पैर ते खलो के दाद दियो सतर दी कीमत हरानी होंदी हाई फकीर बाबा जी बन गया बादशाह इन लोगों ने मुखातब हो के जरा हाई फकीर बन गया बादशाह जंगल गल के दिया दे जो मांगा था मैंने रजा बादशाह से मुझे मेरे जो मांगा था मैंने रजा बादशाह से मुझे मेरे मौला ने वो दे दिया है ये ताजे हुकूमत है साबित ये कहता कि है शहनशाही पे कब्जा रजा शरीफ हंत लुटे गए अल्लाह राजी उन्हें मैं आखे शरीफ हंत लुटे गए जंग दे गैरत मंदा हो जिला रजा एडी वड़ी इज्जत दा मालिक है उस रजा दी भैन कौम दे पहाड़ च रो के बलाओ ने 14 साल हो गए मैं मजलूम के पुत्र की नौकरी कोशिश करता हूं ना कोई ऐसा लफ्ज सख्त ना आखा तेरे रवामन की खातिर जेड़ा इन्होंने तौहीन ना चाहे मेरे तो बेहतर पढ़न वाले मेरे तो बेहतर बेहतर सुनने वाले मौजूद हो बंदे बाबा जी तईद कर सक मेरी बात की तुसी तईद करे जी ना फातिमा है आज तक इको लकब तुस सुने इस बीबी दा मासूम है को ध्यान ले याद रखे है इक्की लकब है इस मासूम है कितने परदादार मेरी मामा भेणा दियां बहुत बड़ा मजमा है रोमन दी रात है जामले गरीबां जेड़े पुरसदे मनाए बैठे हो
दो लफ्ज में पढ़ने में एक बयान पढ़ के बुजुर्गों के हवाले मिंबर करना है। धी का प्यू जो बैठा बंदा है जरूर करे। ये ओ बीबी ये जवानों जी दुनिया ते आई ते प्यू का चेहरा ना दिखा। वाह भाई वाह, वाह भाई वाह, भलाओ भलाओ जिस बंदे की हाय निकल गई जिन्हें ना तो दीदार की गल प्यार है। जी जवान इलाज मानो जी बिस्मिल्लाह करा। दुनिया ते आई प्यू का चेहरा ना दिखा। कई बंदे मेरी गल सौखी सुन ली, बहुत बड़ी सतराई मसाहिब दी कई बंदे बर्दाश्त कर ली। अल्लाह जानदे दुनिया ते आई प्यू दा चेहरा ना दिखा। सारी जिंदगी जंग दे गैरत मंदा मुसल्ला इबादत नमाज वास्ते आवे ना कह के मिले आसमान दो वेख के हाथ बुलंद करके आख्या मेरे अल्लाह इंशाल्लाह कह धी दा प्यू कैद ना हो। औखी जी गल और याद रखे कह के वेले वेड़े चू दी आखिया मेरे अल्लाह मैं बड़े अरसे तो सुन दे पई हाँ मेरा बाबा बरदात कह दी। जरूरी तो नहीं मैं सख्त पढ़ा तो तू सुन के मातम करें या हाय करें हों तो लफ्स है ना मातमी जवाना और जान दे जंग आ इस बीबी की नाका मर गई और कोई नुकसान हो जे नीत क्या उन्होंने कजा ना उसी इको सत्र के बाद मैं एक वैन पढ़ना है कि वो बीबी है जी नाका मर गई। क्यों मर गई जंग आ इस वास्ते नाका मर गई जो ऊंट सहरा दे जानवर है। इस सुनिए मेरी गल मैं की पढ़े तो तू क्यों हाय नहीं की। ऊंट रेगिस्तान दार सहरा दार मैदान का जानवर है। ऐ मेरे हाथ च कुरान है मिंबर दी का समय जंगल जितना मातम करो थोड़ा है मर इस वास्ते गई नाका शरी पहाड़ दे नुकीले पत्थर नाका दे पैर च लगते रहे नाका थक के मर गई। सदके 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 एक वैन पढ़ना मैं तो तेरा जेन तैयार पे कर दा और एक पहाड़ तो पहला आंदी चलो एक लफ्ज़ होर आख देवा शहादत नहीं एक वैन जैत बहन भिरा दी मोहर लगी है झोली फैला जड़े पिन्नन वास्ते आई पहाड़ी तो पहला आंदी है हक लमार के आदी है दाई अम्मा रुक क्यों गए हो केड़ा शिया जड़ा हो शिया तो सत्र बर्दाश्त कर जावे दाई क्यों रुक गई उच्चा रोक क्या दी रजा दी बहन उजड़ गई है मैं वेदी पई हां आओ सामने जंगल दा शेर है आओ सामने जंगल दा शेर है जेड़ा मैं वेदी पई हां बड़ा खून खार है बंदा शिया ही नहीं जंदा हाथ सीने ते ना आवे या जदी हाय ना निकले गाजी दे आलम निकल समय रजा दी बहन दी धा निकल गई हक्कल मार के दी दाई अम्मा घबराओ नहीं शेर दे करीब जा ते हौले जे उस नु बोल के आख मेरा राह छोड़ मैं कल्ली नहीं मेरे नाल रजा दी बहन है। मरहबा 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 सदके भाई सदके जेड़े पिन्नन वास्ते आयो झोली फैला पवे मैं कली नहीं रहा छोड़ मेरे नाल रजा दी बहन है मुक्की मेरे हिस्से दी मजलिस बुजुर्गों के हवाले मिंबर दाई करीब आई हौले जो बोल क्या दी जंगल दा शेर रस्ता छोड़ दे मैं कली नहीं मेरे नाल मशद दे वाली दी बहन है आज दी रात पिन्नन दी रात जड़े रजा दे मुकानी बन के आयो आदि रात छोड़ मैं कली नहीं मेरे नाल रजा दी बहन है। जुमला सुन सो शाजी जरा शेर जवाब दिता इस दाई को शेर मिट्टी तो नक्कर मार के आ दे जिस वेले करबला हुसैन कुठे असि किसे शरीफ नु खुद नहीं आ दे। मरहबा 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 अल्लाह तेरी हाय कबूल फरमावे अल्लाह तेरा पुरसा कबूल फरमावे जाइयां अली दियां तेरी हाय कबूल फरमा लवे मैं बिस्मिल्लाह करा बस भाई सोने तैयारी करो ही थई एक वैन पढ़ के मैं सलाम पे करदा वैणो ईशा जी जैसे बहन भिरा दी मोहर लगी गई आदफिया दो बहन टुरिया वीर दी खातिर की पूरी रस्म वफा दी एक बहन सजा दे बाबे दी दूजी बहन इमान
ਲਈ ਰੋ ਲਈ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਤੇ ਹਾਏ ਕਰਨਾ ਵਾਲੀ ਇਬਾਦਤ ਜਿਹੜੀ ਨੀਤ ਕਹਿ ਰਹੇ ਉਹਦੀ ਸ਼ਤਰ ਬੜੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਪਰਦਾਦਾਰਾਂ ਦੇ ਹਿੱਸੇ ਦਾ ਵੈਣ ਨਹੀਂ ਕਰਾ ਉਹ ਇੱਕ ਭੈਣ ਸਜਾਦ ਦੇ ਬਾਬੇ ਦੀ ਦੂਜੀ ਭੈਣ ਇਮਾਮੇ ਇਮਾਮੇ ਰਜ਼ਾ ਦੀ ਜਿਹੜੇ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਵਿਆਹ ਵਿੱਚ ਉਹ ਹਾਏ ਨਿਕਲੇ ਹੈ ਮਾਤਮ ਨਿਕਲੇ ਹੈ ਸਤਰੀ ਉਹਦੀ ਫੜਨ ਲੱਗਾ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤੇਰੀ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਵੇ ਉਹ ਇੱਕ ਵਤਨ ਤੇ ਉਜੜ ਕੇ ਆਈ ਆਈ ਮੁਸਨਦੀਨ ਖੁਦਾ ਦੀ ਜਾਨ ਦੇ ਗੈਰਤ ਮੰਨਾ ਦੂਜੀ ਕੌਮ ਦੇ ਸ਼ਹਿਰ ਚ ਮਰ ਗਈ ਏ ਲੈ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਆਸ ਹੱਥ ਨਾਲ ਤੇਰਾ ਜ਼ੀਨ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਇਆ ਆਵਾਜ਼ ਮੇਰਾ ਕਿਦੇ ਤੇ ਮਿਲਿਆ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਤਪ ਬਲੋਰੇ ਨਾ ਕਿਉਂ ਮਰ ਗਈ ਆਵਾਜ਼ ਮੈਂ ਪਹਾੜ ਦੇ ਔਖੇ ਸਫ਼ਰ